ଏମାନେ ପାଠ ପଢିବେ, ଆହେ ଅକ୍ଷର ଜାଣିଲେ ଶବ୍ଦ ପଢିବେ, ସଂଖ୍ୟା ଜାଣିଲେ ଅଙ୍କ କଷିବେ, ତାପରେ ଆମକୁ ଏମାନେ ଆଇନ କାନୁନ ବଟେ। ଏବେ ଆମେ ଯାହା ଦେଲେ ବି କାନ ମୁଣ୍ଡ ଆଉଁଛି ଟିପ ଚିହ୍ନ ଦେଇକି ନେଇଯାଉଛୁ। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ପାଠ ପଢି ସବୁ ଜାଣିବେ ଆମ ପତିଆରା ରହିବ ତ, ସମସ୍ତେ କହିବେ ଆଣିଲେ ଆଣିଲେ, ଆମେ ଟିକେ ହିସାବ ଦେଖିବୁ, ସେତେବେଳକୁ ନେଳିଗୁଡ଼ କହୁଣି କି ବହି ଯାଇଥିବ। ଏଗୁଡା କାମ ନ ପାଇଲେ ଘରେ ଘରେ ହାଟ ପଡିଯିବ। ଆଉ ଯେହେତୁ କାମ ଅଛି ମୋ ପାଖରେ, ମୋ ମର୍ଜିରେ କାମ ଦେବି, ଆଉ ମର୍ଜିରେ କାମ ଆଦାୟ କରିବି। ମୋ ଛଡା ଏମାନଙ୍କର ଅନ୍ୟ ଗତି ନାହିଁ, କହିଲା କଣ ନା ପାଠ ପଢିବେ। ନାଇଁ ବାବୁ, କାଲିଠୁ ପେଟକୁ ଅଣ୍ଡେ ଦାନା ଯାଇନି, ବୁଢ଼ୀ ମୋର ଭୀଷଣ ଜ୍ୱର, ମୁଣ୍ଡଟା ଟିକେ ଝାଇଁ ଝାଇଁ କଲା ଯେ ହାଲିଆ ମାରିଦେ। କହିଲା କଣ ନା ଝାଇଁ ଝାଇଁ ହେଇଗଲା, ବୁଢା ଗାଲୁଆ କୋଉଠିକାର। ଯା ଦାଦି କାମ କର, ଯା, କଣ କରିବା, ଆମେ ଅଶିକ୍ଷିତ ଗରିବ, କୋଉ କାମ ଧନ୍ଦା ମିଳୁଛୁ ଯେ ଆମେ ଏମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଯୁକ୍ତି କରିବା। ଅସୁବିଧା ଥିଲେ ବି ମୁହଁରେ ତୁଣ୍ଡି ବାନ୍ଧିବାକୁ ପଡିବ। କଣ ବୁଝିଲ ମ୍ୟାନେଜର ବାବୁ, ମୋର କାଇଁ ତମ ଉପରେ ଟିକେ ବିଶ୍ୱାସ କମୁଛି। ସତ କହିଲ, ଖାତାରେ ଯେତିକି ଲେଖୁଛ ସେତିକି ଆମକୁ ମଜୁରି ଦଉଛ ତ? ଭାଇମାନେ, ମୁଁ ଏକ ସ୍ୱେଚ୍ଛାସେବୀ ସଂସ୍ଥା ତରଫରୁ ଆସିଛି। ଆମ ସଂସ୍ଥାର ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଲା ନିରକ୍ଷରତା ଦୂର କରିବା ପାଇଁ ଗାଁ ଗହଳ ଓ ବସ୍ତି ଅଞ୍ଚଳରେ ଚେତନା ସୃଷ୍ଟି କରିବା ଓ ଶିକ୍ଷାଦାନ କରିବା। ଆମେମାନେ ନିଜକୁ ଗରିବ ବୋଲି ଭାବି ଯେତେ ଦୁର୍ବଳ ନୁହେଁ, ପାଠ ଦିଅକର ନ ପଢ଼ି ସେତେ ଦୁର୍ବଳ। ଆଜିର ଦୁନିଆରେ ସବୁକିଛି ଲେଖାପଢ଼ାରେ ଚାଲିଛି, ଯିଏ ପଢ଼ି ଲେଖି ଶିଖିନି ସବୁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସିଏ ପର ଉପରେ ଆଶ୍ରା କରି ନାନା ପ୍ରକାର ଶୋଷଣର ଶିକାର ହେଉଛି। ହେଇଟି ଆର୍ଥ ବାବୁ, ଏଣିକି ଆଉ ଚଳିବନି। କୋଉ କଥା, ଖାଲି ଆମ ବସ୍ତି ପଢ଼ ଶିକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ର ମାନେ ରାତି ସ୍କୁଲଟା ଆରମ୍ଭ ହେଇଯାଉ, ମୁଁ ଲେଖାପଢ଼ା ଶିଖିଗଲେ ତମର ଇଲିୟତି ନୁହେଁ, ମରାମତି କରିବି ମରାମତି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ପରମ ଡରୁକୁରା। ହଁ, ତମେ ଯାହା କହିଲ ସେୟା, ଏ ହପ୍ତାରେ ଜଣେ ବାବୁ ଆସିକି ପାଠ ପଢେଇବ, ଆଉ ଆମ ବାବୁମାନେ ପାଠ ପଢିବେ, ଆଉ ଆମ ବାବୁମାନେ ଯଦି ପାଠ ପଢିବେ ତମର ମୋର ରହିକି ଲାଭ କଣ? ଚାଲ ବିଲ୍ଡିଂ ବିସ୍ତାର ବାନ୍ଧିବା। ତାହେଲେ ତୁ କହୁଛୁ ମୁଳୁ ମାଇଲେ ଜୀବ ସରି ଦେବଙ୍କ ସଙ୍ଗେ କିମ୍ପା କଳି, ବଟ ଏଇଆ ତ ପଚାରୁଛ ପୁଣି? ସେ ସ୍କୁଲ ଫିସ୍କୁଲ ସବୁ ହଟାଅ, ନା ଥିବ ବାଉଁଶ ନା ବାଜିବ ବଇଁଶି। କଣ କହିବେ କୁହନ୍ତୁ ମ୍ୟାନେଜର ବାବୁ। ହଁ ଶୁଣ, ତତେ କାଇଁ ଡାକିଥିଲି କି? ତୁ ଟିକେ ଲାଗି ପଡି ଏଇ ରାତି ସ୍କୁଲ ଫିସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ କରିଦେ, ମତେ କାଇଁ ଗୋଟେ ମୋଟେ ଭଲ ଲାଗୁନି। ଆମେ ମାଷ୍ଟର ବାବୁ କଥା ଦେଇ ସାରିଛୁ ମ୍ୟାନେଜର ବାବୁ, ରାତି ସ୍କୁଲ ଖୋଲିବା ଫାଇନାଲ। ବୀର ସିଂହକୁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରି ଏଇ କ୍ରସର ଏରିଆରେ କେହି ତିଷ୍ଠି ପାରେନି, ଆଉ ଏମାନେ କଣ କହିଲା ତ? ହଁ, ମାଷ୍ଟର ବାବୁଙ୍କୁ କଥା ଦେଇ ସାରିଛନ୍ତି, ମାଷ୍ଟର ବାବୁ ପୁଣି ମାଷ୍ଟର ବାବୁଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ରାତି ସ୍କୁଲ, ମୁଳୁ ମାଇଲେ ଜୀବ ସରି ଦେବଙ୍କ ସଙ୍ଗେ କିମ୍ପା କଳି। Thank you.
कौन कह कहूल संग्राम कहले कथा कौन कि मास्टर बाबू ये जो मैनेजर सिंह बाबू गुंडा मुंडा लोकटा केत कौन कर तार ठीक ठिकना ना ठीक ठिकना न था आम से जाए आसे के बाटे आम आम बाटे ना मास्टर बाबू कथाटा से नुहे ता जगह जो आस लगे मत लगुच सी आारथी आर्ता दीज मिसी आप पचे लगे निश्चित मो संगे मुझे कौन क्षति कर ये जो पाठ पढ़ी आमको साक्षर करें लिखी पढ़ी शिखिले कारसाधना पदरा पड़ जाए तेणु मुझे भावुची से आम मान को किसी न कहीकि आपण को विदा कर कि गोटे बंदोबस्त करेंगे अजथा सन्देह करें संग्राम मोर कही किसी करे तुम पड़ोस शिक्षा केन्द्र चलिया कथा चलो आ तुम मैंने सब पढ़ी लिखी साक्षर हम ही हम ना मास्टर बाबू आप एका आसुंच एका जाऊँगी ये कथा तो समस्त लक्ष्य कर मत नापी छाड़ापी पांच दस जन लोक तो आसबेनि स्वेच्छार सेवा करने को मुझे सिद्धांत नहीं स्वेच्छासेवी है एक ठीक जे हेल्ला ये निष्ठगोष्ठ लोक गुड़ाक कौन आप महत्व बुझे या मोरिया कला पैसार कलापटी बंधाई स्वार्थ मैं स्वार्थपाई मैंने जहाँ भी किसी कर तुम ये आर्त बाबू आ सिंह बाबू कथा कौच तो अच्छा संग्राम गोटे काम करवा चल आम से दिजन को आम शिक्षा केन्द्र उपदेष्टा हाँ को अनुरोध करवा आप थटा कर मास्टर बाबू अरे ना ना थटा करूनि सत कौच खूब भल हाँ हेल्ले मुझे से मांजटा बुझाता जे हेल्ले जो सारथी आरती से पाखे छाई पर सब रही सब तो बेनियम रास्त जी उकौच देख संग्राम तुम कथा मान ली तुम मान को साक्षर कर तुम सिंह बाबू मत धमक दब तो माड़ पिटापिटी कर तो यह ना कौन हेले संग्राम गोटे कथा मन रख सब धर्मर जय हुए अधर्मर विलय हुए तो भाई था परा मन दुख करना आमर सब ठीक ठाक चलो बुझल आम जीवन जंतु निश्चय जीवित हवा कितु किसी ना आम रास्ता सड़क सीधा पड़ी चल सीधा आगे मारी जा
लुचि छपि मारिक तो मुंडा फटे दल लाभटा कौन पाइल ना मु डरिले ना पढ़ु शिक्षा केन्द्र बंद हम बर तम दया ए बस्ती वाले एकजुट हो आहरी पाठ पढ़ा लगी आपत कहते हाथ में ठेगा देखी सुनार्थ ये घटना पर तुम आद व्यस्त हो रहा कि डरबार ना मु जमा पुलिस स्टेशन जीवन एथर तुम हारल आस्ती वाला जीतिले बुझल तुम्हें जदि पारच ते काम कर आम प्रौढ़ शिक्षा केन्द्र को आस दि अक्षर शिख ए सतरे ये पगलटा पगल जे परोपकारी पगल छाड़ पेट पोष नाई दस पेट पाई तो सब नाट चली हौ चल ये शास से मेजी बाबूर मास्टर को मारे बेहोश कर दला ओहो संग्राम मु तो बारंबार कहे मत कि आघात मु देखी तोर अजथान सिंह बाबू दोष दौ कहीं आप तो चिन्ह ना मास्टर बाबू मुझे हर आड़े चिन्ह आज तक पानी न दिए ताले मो ना संग्राम नुहे आस रे किए मो संग आसो आसो तुमने से आईन को निज हाथ को नुआनी मुझा कह मत शुण कौन मास्टर कथा शुणी गुरु दक्षिणा मगुनि गुरु हिसाब से अनुरोध करुच्ची मास्टर बाबू आज आप अटका ये अत्याचार समाधान दिने दिन हबार था आज ही जाऊ आरे हणाहणी मुंड फटाफटी कौन सी समस्या समाधान हुए नी समाधान हुए धैर्य और बुद्धि सहित मो मुंड जदि किए फटेदेला मु कौन डरीगली ना बस्ती आसवा छाड़ीदेली देख तुमने पाठशाठ पढ़ी साक्षर हम ये निष्पत्ति तुम आज मत मारि दिहले भी आउ जो मास्टर तुमने खोज आणव तुम शिक्षा केन्द्र पर मत जी आघात से जे कहीं होना कहीं तुम पढ़ो शिक्षा क्षेत्र चलो ही चलो से कथा ठीक मास्टर बाबू हेल्ले अनेक दिन जो शोषण चली आम अपाठ बोली जो ठकामी चलती ए कथार फैसला हवा दरकार ना ना हाँ निश्चय दरकार जदि तुमने ये असुविधार सम्मुखीन हो कहीं मालिक दृष्टि आणुन कहीं अभोग कर ठीक अच्छे जदि हाथ हाथी फैसला हेनी तो कल तो कम बंद मालिक आसतु आम कथ बुझु तापर जाए कम हम कौन भाई मैंने एक कथा ठीक तो अरे कम नक आम पे दाना गंडे पाइबे एक कौन संभाली पार एमती खटी खटी तो अधा पेट रोचु आउ पूरा उपास रही क्षति कौन आम पारू मास्टर बाबू आग एक फैसला तुम्हें गोटे कम कर मालिक बाबू खबर दि मुझे सर को जी तार कर भाई मैंने कल ठू कम बंद तीन दिन है कम बंद कई जन आसुना आहरी उपदेश देलुनी निकांचनी रास्ता छपी छपी पथ पट पहाड़ देने एक बेले साबाड़ अरे साबाड़ा किए आ जानी भोक उपवास रही हड़ताल कर जान नदी उकोल कहीं उपाय कौन कह बुझे मैनेजर बाबू एत बाट जो आगे गले आद गले क्षति कौन ए आरतीया आरे आ गौरचंद्रिका नक सीधा सड़क कह कथा कले कि मैनेजर बाबू से संग्राम बाबू सफा कर तो सब फैसला तोर फैसला कर मरीगले तु मो प्राणा रक्षा पाई कहला कौन संग्राम टा को सफा करदे अरे ताकू सफा करदे आम दि जन जाक फासी गुंड झुलवा तु टे बक बक बंद कलु मत भाव को दे चल मो सांगरे कुआले बस्ती अंचल को कौन माड़ खाइबा ना
शेष चेतावनी शुणेबाकु कहिबि जदि काम को न आसिब मालिक सहरु लोकानी ताको काम चलेबे एतिकि सुनिले बोप्पा को मौसा कहि बळे बळे आसी कामरे पहुचिबे एते पाला हलाणी जदि सान बाबू ए विषय खबर पांती अरे जा तांगु खबर दउछि के का मुंडरे डुकुचे कथा समस्त नजर पा मो उठे आमे मालिक को तार कलु अथच से जाए आसिले आसवे संग्रे निश्चय आसवे कौन पिला तो सब मरीगला पर आस बुझुन कहीं आम टेलीग्राम पाइला पूर्व से तो कौन से काम दूर जगह को जाए से फेरी आसी खबर पाइले से निश्चय आसवे अबे तमुक सब दाना पानी गंधले बोधे दा नई एटी हाथ गोड़ बांधी एमती बसि नथंद तो थर कहले मु कथा कहला बेले ऊपर पड़ी कथा कहबिन बोली मु तो खाली न्यूज चले लोक आउ एई देखो थापड़ खाइली थापड़ खाइली एणी के फाटु छु छुड़ा मु सानाउ संगरे फोन रे कथा आइछ काम बंद कथा सुनी से अग्नि शर्मा आउ कहिछंती जदि काली सुदा तमान सब काम को न जाओ ताले सरु लोका सिटी काम करिवे तमान को दाना पानी बंद जाओ 15 माइल जाई सिटी काम करो हां ए तो भाभी तमें सब कौन करिबो आमे भाभी सारी जो मैनेजर बाबू आमे तो बाबू को तारा करछु सेटा निश्चय आसीबे हां बाबू जेम तो तुम बारी तले घर करछन जेम तुम तारा पाइला मात्रे सांगे सांगे उठी के पळी आसीबे आ कथा कौन कि सान बाबू किसी कथा ना बेसी साहस हो गए ना बेसी उद्धत हो जो काम आम लक्ष्मी माँ से सर हताशर कल आप जानी ना सर आप अजाणत सब कौन चलती केटुचु के मजूरी पाच मजूरी तमें सब गुड़ाक अलसुआ निकम्मा सान बाबू तमें सब गुड़ाक गोटे गोटे काम चोर सर मत भूत चेषा करनी तमें जमी कम कर रोते 500 टकर अधिका मजूरी दिखती तुमको हेले बीर बाबू तम सांगे रोच तुमको दया देखो बोली 10 टका लिखाई दौ ना कौन बीर बाबू मुझे मैनेजर बाबू एम सब कर्म कुड़िया लोक 10 टका लिखा कहीं दौर 5 टका दूना मो कथा कौन रखिले दिलदारिया लोक पा चुप चोर दलाल कहला कौन 5 टका लिखी दिखाबू सान बाबू किसी ना 25 टका लिखे मुझे मजूरी दौर तमें दौ 10 बाकी टाइम निज पकेट पुराच यही मुहूर्त तुम मानक मुझे चाकू बाहर कली अध घंटा भितर तुम अंचल छाड़ी नगले तुमको पुलिस जाकि धरई देवी किंतु सान बाबू ओ मैनेजर बाबू ज पलाते सजीवते शुणिलान कि नहले मामू घर को पठा देवे मामू घर चकी पिसिंग एंड पिसिंग एंड पिसिंग आसो ए आसो आपण मास्टर बाबू तो आज्ञा संग्राम टेलीग्राम पाइला को मु कलिकता थी आ फेरला पर मुहूर्त भी डेरी करनी आसापी से तो टेलीग्राम देन थला गोटे लंबा चिठी लिखी था आपण आसिले एमानकर असुविधा दूर कले याठू बढ़िया बड़ कथा कौन हो पारे मोर अनुरोध आपणकर व्यक्तिगत उद्यम केमती पढ़शिक्षा केन्द्र चालू रहे निश्चय चलो मास्टर बाबू शुण तम मैंने तुमको 2 मास समय दे जी साक्षर न हो सी मो जगार मजूरी पाइबन तेणु भल भाव ठीक करनी तुम कौन कर पाठ पढ़ ना पाठ पढ़वन मास्टर बाबू बर्तन पर गोटे शिक्षित युवक को पठाऊँ संग्राम को हिसाब कितार साय कर संग्राम जो संपूर्ण साक्षर ही जीव सी हे मोर मैनेजर सरोज बाबू की जय सरोज बाबू की जय सरोज बाबू की जय सरोज बाबू की जय Thank you.
चा कप दे मोर धंदार जीवि दौची दादी दौची आज अफले चलिवनि फण प सोइला हा बा सोइला सोइला बाप पुओ कोन सर चकी रे कोन करछु दादी देखिबु हे दे ये क आ ये ख जे जे ये ग ये ख हेट दादी आ तीनटा मास सतर कर जा देखिबु मुनीति खबर कागज किणीबी एठी बसी पड़ीबी हेठी पुओ स्कूल वालाणी हैं ए तमे भी राउते हां आमे भी राउते बड़ी मारू अरे मु बेपार तो बढ़िला अरे मु बेपार तो बढ़िला हैं अरे एठी अरे वस्त्र बिक्री होबो ए दुकान भी बिक्री होबो हैं आ तो मोर तो बेपार बहुत बढ़िया ला हां जनाब पुए तम बेपार बढ़ी चलीला मास्टर बाबू आपण आपण एठी आसी ठिया होती अथच सतुरा पु ये जाऊला से जाए कामटे मत कहला दादी दादी मास्टर भाया किए जन आसी ठिया होती केतेटा वर्ष भितर आम सब एत पर होगलु आम ना तो सब भूली जाइए मु सब कौन भूली हुए संग्राम तुम्हें पूरा मो जीवन संग्राम साथी कहीं आसने आम आड़े आस तीन वर्ष प्राय है जदि आसबेनि ताले संपर्क सृष्टि करते कहीं छी संग्राम इन सब भावते तुमपरी केते बस्ती गांगंडा को जीवा पड़ी या भितर केत कोरापुट तो केत कलाहां ना मयूरभंज सब दूर दूर जगह ये पाठ पढ़ा निशार या भितर केत वर्ष बीतीगला मत जनाना चलतु आज आम संगे रे आमर उन्नति देखिए ना संग्राम मत जावाक पड़ो कोरापुटर एक दुर्गम अंचल को सेठी कोड़े पचीस तारीख आदिवासी भाई भी स्कूल टे खोल मत जावाक पड़ो संग्राम मत मो कर्तव्य पालन करने पड़ो ठीक है हो चल मुझे मन दुख करना संग्राम मु दिन बाहर कर तुम पाक निश्चय आसवि समस्त मोर शुभकामना जनईदेव आस मत बाटे आसवास आस संग्राम आस